तो ज़बरदस्ती के रिश्ते रखने से कोई मतलब नहीं। ज़बरदस्ती किसी की ज़िंदगी बनने से अच्छा खुद को संभालो और उसकी ज़िंदगी से अलग हो जाओ। हमारे कड़वे अल्फाज लोगों को बहुत जल्दी चुभ जाते हैं, लेकिन हमारा साफ दिल किसी को दिखाई नहीं देता। तारीफ करने वाले बेशक आपको पहचानते होंगे, लेकिन फिक्र करने वालों को आपको ही पहचानना होगा। जिंदगी के दुख सुख के उतार चढ़ाव के बावजूद भी जो आपका साथ न छोड़े, उस व्यक्ति की आप हमेशा कदर करना। आखिर उसने मुझे सिखा ही दिया कि किसी को हद से ज़्यादा चाहना भी बुरी बात होती है। भरोसा खुद पर रखो तो ताकत बन जाती है, और दूसरों पर रखो तो कमजोरी बन जाती है। अब मुझे भी ज़रूरत पड़ने लगी है चश्मे की, क्योंकि लोगों के धोखे अब ठीक से नज़र नहीं आते। गम ये नहीं कि वक्त ने साथ नहीं दिया, गम ये है कि जिस पे सबसे ज़्यादा भरोसा था उसी ने वक्त पे ही साथ छोड़ दिया। एक झूठे व्यक्ति की यही सजा होती है कि जब वो सच बोलता है तो उस पर कोई विश्वास नहीं करता। प्रेम और मौत में बस यही समानता होती है कि ना वो उम्र देखती है, ना वक्त देखती है, और ना जगह देखती है। ज़्यादा अपनापन दिखाने वाले लोग एक दिन बता देते हैं कि वो पराए हैं। इंसान सबसे ज़्यादा चिंता तब करता है जब वो खुद के लिए कम और दूसरे के लिए ज़्यादा जीता है। जो लोग जितनी ज़्यादा दूसरों से उम्मीद लगाते हैं, सबसे ज़्यादा दिल उन्हीं लोगों का टूटता है। जब तक किसी अपने से धोखा ना मिले तब तक समझ ही नहीं आता कि जिंदगी क्या है। छोड़ दिया मैंने लोगों के पीछे चलना, क्योंकि मैंने जिसको जितना ज़्यादा इज्जत दी उसने मुझे उतना ही गिरा हुआ समझा। अकेले चलने वाले घमंड नहीं होते, वो दरअसल हर काम में अकेले ही काफ़ी होते हैं। आपकी सबसे बड़ी जिम्मेदारी ये है कि आप खुद को हमेशा खुश रखिए। थोड़ा झुकने से अगर रिश्ता टूटने से बचता है तो झुकना ही बेहतर है, क्योंकि अकड़ तो सब में होती है, लेकिन झुकता वही है जिससे रिश्ते की फिक्र होती है। कसूर तो बहुत किए जिंदगी में, पर जहां सजा मिली वहां हम बेकसूर थे। किसी का हाथ तभी पकड़ना जब आप उसका साथ अच्छे से निभा सकते हो। जिन्हें गलत ही समझना होता है वो आपके मौन को भी गलत ही अर्थ निकालते हैं। उन्हें अपना समझने से क्या फायदा जिनके अंदर आपके लिए कोई अपनापन हो ही ना। आपका सम्मान उन शब्दों में नहीं है जो आपकी उपस्थिति में कहे गए, बल्कि उन शब्दों में है जो आपकी अनुपस्थिति में कहे गए। हजारों में से भी मुझे एक शख्स चाहिए जो मेरी गैर मौजूदगी में भी मेरी बुराई ना सुन सके। शर्त थी रिश्तों को बचाने की, और यही वजह थी मेरे। रुलाने वाले अक्सर वही होते हैं जो कहते हैं हंसते हुए बहुत अच्छे लगते हो। जब दर्द और कड़वी बोली दोनों सहन होने लगे तो समझ लेना आपको जीना आ गया है। कहाँ खर्च करूं अपने दिल की दौलत को, यहाँ तो सब भरी जेबों को सलाम करते हैं। कोई इतना अमीर नहीं कि अपना पुराना वक्त खरीद सके, और कोई इतना गरीब नहीं कि अपना आने वाला कल ना बदल सके। जिंदगी में कभी खुद को किसी इंसान का आदी मत बनना, क्योंकि इंसान बहुत खुदगर्ज होते हैं। जब आपको पसंद करता है तो आपकी बुराई भूल जाता है, जब आपसे नफरत करता है तो आपकी अच्छाई भूल जाता है। जो व्यक्ति अपनी सोच नहीं बदल सकता वो कुछ नहीं बदल सकता। भरोसा करते वक्त होशियारी रहना, क्योंकि फिटकिरी और मिस्री दोनों एक जैसे ही नजर आते हैं। आज मैंने सच से पूछा तू क्यों मौन है? वो उदास होकर बोला, अब मेरी सुनता कौन है? कभी कभी हम किसी के लिए उतना जरूरी भी नहीं होते जितना हम खुद को मान लेते हैं। हमारी खामोशी को हमारा घमंड मत समझना। कुछ ठोकरें ही ऐसी खाई हैं कि अब बोलने का मन ही नहीं करता। जो तुम्हारी कदर नहीं करता उसके लिए तुम रोते हो, और जो कदर करता है उसको तुम रुलाते हो। मैं शुक्रगुजार हूं उन तमाम लोगों का जिन्होंने मेरे बुरे वक्त में मेरा साथ छोड़ दिया।
क्योंकि उन्हें भरोसा था कि मुसीबतों में से मैं अकेला ही निपट सकता हूँ। जो होकर भी हो ना सका उसका होना कैसा, सिर्फ नाम के रिश्ते से सिकवा कैसे और रोना कैसा। प्रेम में दर्द हर एक को मिलता है, बस जो सह जाता है वो प्रेम निभा जाता है। आज का ज़माना ऐसा है दोस्तों, आपकी खूबी पे तो लोग खामोश रहेंगे और जहाँ आपकी बुराई होगी वहाँ गूंगे भी बोल पड़ेंगे। ये संग दिलों की दुनिया है, संभल कर चलना। यहाँ पलकों पर बिठाते हैं और लोग नज़रों से गिराने के लिए। लोग चुराने लगे हैं शायरी मेरी, गुजारिश है कि कभी मेरा दर्द भी चुरा के देखो। तेवर न दिखाओ तो लोग आंखें दिखाने लगते हैं। तुम पर भी यकीन है और मौत पर भी एतबार है। अब देख पहले कौन आता है, हम दोनों का इंतजार है। पहले कोई इग्नोर करता था और अब कोई इग्नोर करता है, तो लगता है चलो अच्छा हुआ जान बच्ची। जी तो हम भी सकते हैं अगर मरते ना तुम। मोहब्बत पहली दूसरी वही होती है जिसके बाद मोहब्बत नहीं होती।